सादर प्रणाम। एनसीईआरटी की वेबिनार सीरीज लिसनिंग टू लर्न, सुने और सीखें, इसमें आपका एक बार पुनः स्वागत है। मैं गगन गुप्ता, विज्ञान तथा गणित शिक्षा विभाग एनसीईआरटी से आप सबका स्वागत करता हूं। आज एक बार फिर से हम सभी प्रवासी भारतीय एकेडमिक एंड साइंटिफिक संपर्क प्रभास के सानिध्य में एक बार फिर से आपके सामने प्रस्तुत हैं। आज हम आधुनिक और प्राचीन भारतीय गणित तथा कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर बात करेंगे। इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ ऑगस्टा यूनिवर्सिटी जॉर्जिया से प्रोफेसर अर्नी एसआरएस राव जुड़े हुए हैं। आपका स्वागत है प्रोफेसर राव, आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस समय आपके यहाँ देर रात हो चुकी है, लेकिन आपका लगाव हिंदुस्तानी बच्चों के साथ इतना ज़बरदस्त है और इतना जुड़ा हुआ है कि आपने हमारे साथ जुड़ने में रुचि दिखाई है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। व्यूअर्स, आज का ये जो प्रोग्राम है हमारे पीएम ई विद्या चैनल्स 10, 11, 12 पर लाइव प्रस्तुत हो रहा है। साथ साथ सीएसआईआर इंडिया के सीएसआईआर इंडिया के यूट्यूब चैनल पर प्रसारित हो रहा है। आप हमारे साथ YouTube चैनल से जुड़ सकते हैं और अपने प्रश्न हमें साथ साथ दे सकते हैं। हम कार्यक्रम के आखिर में कोशिश करेंगे कि आपके प्रश्नों का समावेशन कर सकें। वी कुड इंक्लूड योर क्वेश्चंस। साथ ही प्रोफेसर राव के साथ ही उनका साथ देने के लिए आज हमारे साथ डॉक्टर राजेश बरनवाल, सेंट्रल मैकेनिकल इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट दुर्गापुर से जुड़े हुए हैं। डॉक्टर बर्नवाल, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। डॉक्टर बर्नवाल, हम प्रोफेसर राव के उद्घोषण के बाद हमें भारत में इस दिशा में क्या प्रगति हो रही है और किस तरह से वो इंडियन इंडस्ट्री में शामिल है, उस सब के ऊपर हमें जानकारी देंगे। स्टूडियो एनसीईआरटी स्टूडियोज़ में मेरे साथ मेरे विभाग की विभागाध्यक्ष डॉक्टर सुनीता फरक्या हैं और साथ में ही डॉक्टर आनंद मोहित सीएसआईआर हेडक्वार्टर से जो प्रिंसिपल साइंटिस्ट हैं वो शामिल हैं। कार्यक्रम के प्रारंभ में मैं प्रोफेसर सुनीता फरक्या से प्रार्थना करता हूँ कि वे प्रोफेसर राव का स्वागत करें और उनके बारे में हमारे व्यूअर्स को जानकारी दें। गुड मॉर्निंग एंड वार्म वेलकम। इट इज़ माई ग्रेट प्लेजर टू इंट्रोड्यूस today's speaker of program under the National Student Outreach Program of Pravasi Bharatiya Academic and Scientific Sampark. The topic of the today's interaction is Indian Ancient and Modern Mathematics and Artificial Intelligence. Shri Arnie S. R. Rao, he was born and completed his studies from primary school to higher education in India. Dr. Arnie S. R. Srinivas Rao is a professor and director of Laboratory for Theory and Mathematical Modeling, Medical College, Georgia, Augusta, USA. Until 2012, he held a permanent position at Indian Statistical Institute, Kolkata. He conducted his research and taught at several institutions such as Indian Statistical Institute, Indian Institute of Science, University of Oxford, and University of Gulf. He taught courses such as Real Analysis, Complex Analysis, Differential Equations, Mathematical Biology, Demography and stochastic processes. His work on blockchain technology with hybrid models, epidemiological policies and chicken walk models are widely discussed for their practical values. Rao's other noted contributions include his multi-level contours in complex plane bundles, partition theorem in population,
fundamental theorem in stationary population models and AI models for COVID-19 identification. Dr. Rao's work inspired for Arogya Setu app and many other such mobile based applications. So, we are fortunate enough to have Arnie SRS Srinivas Rao with us today. So, welcome once again, sir. Please. Thank you. Yes, thank you very much, Sunita ji. And it's all yours, Professor Rao. Thank you. Yes, thank you. Please. Namaskar, sabhi, sabhi Bharatvasiyon ko. And thanks to Dr. Sunita ji, Dr. Gupta ji, Dr. Rama Bansal from Prabhas, and Dr. Mohit Anand. They both really, last 1 year, I have been working with them on various activities. Prabhas is really doing a wonderful job in connecting various individuals, various from various countries. And I also want to thank Dr. Rajesh Barnwal, my co-host here. So I'm really excited. मुझे बहुत गर्व की बात है कि मैं इस टॉपिक के बारे में बात कर रहा हूँ, प्राचीन भारतीय गणित और उसके संबंध आधुनिक गणित के साथ और मशीनों में कृत्रिम बुद्धिमत्ता. एंड इस टॉपिक एक्चुअली मैं पिछले 3 साल से काम कर रहा हूँ. एंड मुझे लगता है कि यू नो भारत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो नो जो काम हो रहा है वो ऑलरेडी बहुत अच्छी मतलब बहुत हाईएस्ट लेवल पे पहुंच गया है. एंड उसका एक्चुअली प्रैक्टिकल यूज़ अभी करने के लिए एक्चुअली वी ऑल शुड मेक इट द प्रैक्टिकली यूटिलाइजेशन ऑफ द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस थियोरेटिकल नॉलेज व्हाट वी हैव दैट वी नीड टू कन्वर्ट. सो लेट मी स्टार्ट माय टॉक विद दिस बैकग्राउंड. आई एम रियली इम्प्रेस्ड विद ऑल द टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स India has done over the last 70 years of independence. And India, we really worked hard to get the independence. And among all the democratic countries, the value systems in India is really high, very high. Mera Bharat Mahan and Hamesha Mahan Rahega. Even though 75 years of independence, India has reached a lot of India has really went very high and they really advanced in the various levels of basic science and advanced science. And I really hope that India will be completely independent of the, you know, the it will be fully Atmanirbhar Bharat in the coming decades. Agar aap ruprekha dekhenge to pehle main prachin bhartiya ganit aur iske sambandh mein aadhunik ganit ke bare mein baat karunga. And उसके बाद में मशीनों में कृत्रिम बुद्धि. पहले के प्राचीन भारतीय गणित, इसमें मैं बहुत सारे किताबों से रेफरेंस लिया. यू नो पहले विभूषण दत्ता एंड अवधेश सिंह, इन दोनों ने बहुत अच्छा किताब लिखा उसके बारे में. उसके बाद सरस्वती अम्मा 1979, इन दोनों एक्चुअली किताबों ने बहुत इंस्पायर किया मुझे. उसके बाद बहुत सारे किताब में पढ़ा लाइब्रेरी में इधर उधर, एंड लाइब्रेरी बहुत सारे किताब ऑनलाइन में भी अवेलेबल है, बहुत सारे लाइब्रेरी में पढ़ा मैं. इस सारी किताबों को मैं रिफ़र करते हुए इसमें मेरा भी 2 आर्टिकल्स है, उसमें मैं पूरा 14 आर्टिकल्स को रिफ़र किया था. यू नो इस मेरा जो अभी भाषण है भारतीय प्राचीन गणित के बारे में, सब में 14 आर्टिकल्स के ऊपर मैं इन 14 आर्टिकल को रेफर करके मैं मेरा टॉक बनाया. इसमें 2006 में और 2021 में 2 आर्टिकल्स मेरा लिखा हुआ है. द फेमस इंडियन मैथमेटिशियन आर्यभट्ट, अगर हम उनका श्लोक देखेंगे तो उनका बहुत सारे यू नो आर्यभट्ट रियली वर्क हार्ड ऑन वेरियस थिंग्स. वन ऑफ हिज फेमस पोएम, वन ऑफ हिज फेमस श्लोक अगर हम देखेंगे तो चतुराधिकम शतमाष्टगुणम द्वाषष्टि स्तद सहस्रनाम आयुतद्वय विस्कंभस्य सन्नो वृत्त परिणाह. इसका मतलब है अगर आप
चतुरार्धिकम, चतुरार्धिकम मतलब फोर, एड फोर टू हंड्रेड एंड मल्टीप्लाई बाय एट, शतमाष्ट गुणम, फोर प्लस हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय एट इट इज 832 एंड एड इट टू द्वाषष्टित सहस्रनाम, देन एड टू सिक्स, एड दैट नंबर 832 आल्सो 32, एड दैट नंबर टू 62,000. इसका श्लोक का अर्थ है. एंड आर्यभट्ट फेल्ट दैट दिस काइंड ऑफ कैलकुलेशंस, दिस काइंड ऑफ कैलकुलेशंस विल प्रोवाइड द सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल हुज डायमीटर इज ऑफ 20,000 यूनिट्स. दिस काइंड ऑफ, यू नो, दिस काइंड ऑफ थिंग्स आर्यभट्ट ट्राई टू अप्रोक्सीमेट. सो आर्यभट्ट वॉज अराउंड द पीरियड 400 CE, you know, 400 about 4 years, born in 476 common era, that is AD. That means almost 1600 years ago he was born, 1600 to 1700 years ago he was born. And see the imagination, how much deeper imagination he had. So he was all trying to calculate. So the whatever the value he through this slok, whatever he mentioning was, if you take the ratio of 62,832, if you divide by that 20,000, you'll get the value 3.1416, which is very, very close to the modern day pi value. So imagine that, how much deeper thinking ancient Indians they had. उसके बाद आप देखोगे तो आर्यभट्ट जी का इन्फ्लुएंस ऑन ट्रिग्नोमेट्री, हम लोग त्रिकोणमिति बोलते हैं, उन्होंने मतलब मैं इस टॉक के द्वारा पूरा एंशियंट मैथमेटिक्स नहीं डिस्कस कर रहा हूँ, जैसे कि थोड़े इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स में उसको, उसके बारे में थोड़ा ध्यान दे रहा हूँ अभी. उनका दूसरा श्लोक है, अगर आप देखोगे तो, त्रिभुजस्य फला शरीरम समदल कोटि भुज समवर्ग. इसका मतलब है कि ट्राइंगल में द रिजल्ट ऑफ द परपेंडिकुलर विथ हाफ साइड इज द एरिया. हम लोग अभी भी मॉडर्न ज्योमेट्री में यही यूज करते हैं. एंड आर्यभट्ट जी फ्रीक्वेंटली यूज करते थे अपने श्लोक में दो वर्ड्स, और एक ही वर्ड है, दो अलग अलग बारे में अलग अलग से अलग आर्यभट्ट जी अपना लेखन लिखते थे. एक एक अर्ध जया और अर्ध जाया, ये दोनों के, इस दोनों वर्ड से उनके लायक उनका श्लोक में अलग अलग बारे में लिखते थे. बाद में अगर हम लोग देखेंगे तो अर्ध जया बन गया साइन इन ट्रिग्नोमेट्री. साइन कोसाइन देखते हैं, बाद में भास्कराचार्य आए थे, भास्कराचार्य जय को जया इसका वर्ड इस्तेमाल किए थे. जय मतलब साइन, को जय मतलब कोसाइन. सो जय को जय का शब्द आर्यभट्ट जी अपना लैंग्वेज में, अपना श्लोक में यूज करते थे. जय कैसे साइन बन गया हम लोग अभी देखेंगे. जैसे कि इंडिया में आर्यभट्ट जी का यूज हुआ था अर्ध जया धीरे धीरे मिडिल ईस्ट में जगह जब बन गया अरबिक लैंग्वेज में. जैसे कि अल बेरूनी आर्यभट्ट जी का सारा लैंग्वेज संस्कृत में जो लिखे थे वो अरबिक में ट्रांसलेट किए थे अल बेरूनी. तो आर्यभट्ट जी का इन लैंग्वेज अर्ध जया बाद में पहुँच गया मिडिल ईस्ट के वेरियस कंट्रीज को, वहाँ से लेके बहुत प्राबल्य हुआ था आर्यभट्ट जी का काम. उसके बाद वहाँ से जाके यूरोप, स्पेशली स्पेनिश एरिया, स्पेनिश लैंग्वेज स्पोकन एरिया, इटालियन, उसके बाद लैटिन में भी पहुँच गया अर्ध जया. यू नो वेरियस ट्रांसलेशंस हो गया ऑलरेडी आर्यभट्ट जी का काम द अर्ध जया. उसके बाद लैटिन से यूरोप पहुँच गया, और यूरोप में इंग्लिश मतलब फिर से बाद में वो इंग्लैंड पहुंच गया लैटिन से इंग्लिश. तो इंग्लिश में वो साइन हो गया, साइन कोसाइन. सो आर्यभट्ट इंडिया से ऑरिजिन होके फिर वापस आ गया इंडिया, साइन होके इंडिया वापस आ गया. हम लोग अभी साइन कोसाइन बच्चे यूज़ करते हैं स्कूल में. ओरिजिनली वो आर्यभट्ट जी का इन्वेंशन था, यू नो वो वर्ड अर्ध जया. उसके बाद भास्कराचार्य, मैं बोल रहा था आर्यभट्ट जी के बाद में आए थे भास्कराचार्य, उन्होंने जय को जय का यूज किया, वो जय को जय साइन कोसाइन बन गया था.
और भारत सरकार ने 1975 में एक स्टैम्प रिलीज किया, आर्यभट्ट द फर्स्ट सैटेलाइट सेंट फ्रॉम इंडियन स्पेस ऑर्गेनाइजेशन। और 2 रुपए का नोट में भी जो सैटेलाइट दिखता है वो आर्यभट्ट जी का जो सैटेलाइट है वो आर्यभट्ट जी के नाम पे छोड़ा गया था स्पेस में। सो ही वॉज वेरी वेल रिकग्नाइज ऑल ओवर वर्ल्ड उनका काम पे, यू नो देर इज नो डाउट दैट ही हैज डन वर्ल्ड क्लास वर्क इवन 1300 ईयर्स बिफोर द डेवलपमेंट बिफोर द इन्वेंशन ऑफ टेलीस्कोप। और सूर्यसूत्र अगर आप देखोगे तो 1200 साल से 1500 साल पहले आर्यभट्ट जी के पहले सूर्यसूत्र था इंडिया में, सूर्यसूत्र डेवलपमेंट हुआ था ड्यूरिंग द सूर्यसूत्र पीरियड। ऑल्सो भारत में बहुत सारी मैथमेटिकल डेवलपमेंट हुई थी, बहुत सारे गणित में बहुत सारा एडवांसमेंट हुआ था। 3 मुख्य नाम हम सुनते हैं भारत में सूर्यसूत्र में जो सूर्यसूत्र लिखे हैं उनमें से है बुद्धयाना, आपस्तंभ, काटयान। अब बुद्धयाना जी का देखो 800 से BCE दैट इज बिफोर कॉमन एरा, 800 मतलब 800 बिफोर कॉमन एरा मतलब ऑलमोस्ट 1400 साल पहले आर्यभट्ट जी से पहले बुद्धयाना। तो बुद्धयाना थे उस समय, उसके बाद बुद्धयाना भी अपना खुद सूर्यसूत्र लिखे आपस्तंभ। तो ये पीरियड माना जाता है कि 2000 साल कम अराउंड 2000 साल महाभारत के बाद, 2000 साल के बाद सूर्यसूत्र आया था, लिखा गया था। शायद अभी बोलते हैं कि शायद 1000 साल पहले जो लिखा हुआ था सूर्यसूत्र शायद वो जस्ट वो पीपल यूज टू शेयर थ्रू यूर देयर वर्बली पीपल यूज टू शेयर द थिंग्स इन द सूर्यसूत्र, लेकिन वो लिखा गया था शायद बुद्धयाना जी लिखे थे समय में 800 से BCE से 740 BCE। उसके बाद आपस्तंभ 600 से 540, देन काटयाना 200 BCE मुख्य नाम है, बाकी बहुत सारे लोग कंट्रीब्यूट किए थे। अब बुद्धयाना जी का मेन कंट्रीब्यूशन देखेंगे, बहुत सारे कंट्रीब्यूशन किए थे उन्होंने, रूट टू वैल्यू का क्लोज अप्रोक्सीमेशन लेके आए थे। अगर रूट टू आप देखोगे तो बुद्धयाना जी लिखे थे 1 + 1/3 + 1/3 मल्टीप्लाई बाई 4 माइनस 1/3 मल्टीप्लाई बाई 4 मल्टीप्लाई बाई 34 उनका श्लोक में था। तो अगर उनका श्लोक अगर ट्रांसलेट करेंगे तो इस टाइप ऑफ एक्सप्रेशन में लिख सकते हैं हम लोग, उसका वैल्यू है कि 577 बाई डिवाइड बाई 408, उसका वैल्यू है 1.414 21569। दिस इज वेरी वेरी क्लोज टू करंट डे अप्रोक्सीमेशन ऑफ रूट टू। देखिए आर्यभट्ट जी से 1200 साल से 1500 साल पहले थे बुद्धयाना, कितना डेवलपमेंट हुआ था भारत में, प्राचीन भारत में कितना एडवांसमेंट हुआ था गणित में। अरे बाकी काम हम देखेंगे, बुद्धयाना जी का बाकी काम देखेंगे तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन था, इस टाइप का क्वाड्रेटिक इक्वेशन था, लेकिन उन्होंने ज्योमेट्रिक सॉल्यूशन दिए थे ax² + bx + c और ax² = c, इस टाइप ऑफ इक्वेशन था। मतलब पुराना प्राचीन श्लोक में, यू नो अगर प्राचीन भारतीय श्लोक द्वारा उनका उन्होंने स्टेप ऑफ ax² bx, क्योंकि ये सिंबल नहीं था उस समय। तो बुद्धयाना ने सेवरल अप्रोक्सीमेशन यूज किए थे सर्कुलर नो ज्योमेट्रिकल एक्सप्रेशन के लिए। फॉर एग्जाम्पल 900/218 भी था उनका कैलकुलेशन में, उसका वैल्यू है 3.1142 विच इज वेरी क्लोज टू द वैल्यू ऑफ पाई। सिमिलरली 1156 बाय 1156 / 381 अगर डिवाइड करोगे तो आप देखोगे 3.2022। सो विच इज यू नो द पाई वैल्यू लाइज बिटवीन दीज टू वैल्यूज। सो इस टाइप ऑफ कैलकुलेशन आर्यभट्ट जी के आप देखिए 50 डेसिमल तक बहुत अप्रोक्सीमेशन किए थे, ऑलमोस्ट अ वेरी क्लोज अप्रोक्सीमेशन आज तक भी वो सही है। उसके बाद अगर बुद्धयाना जी देखेंगे तो यू नो दीज आर ऑल यू नो मच मच बिफोर द मॉडर्न एडवांसमेंट ऑफ यू नो द टेलीस्कोप, ये सब कुछ भी नहीं था। दे आर खगोल शास्त्र में बहुत सारे रिसर्च किए थे। अगर आप यू नो द सूर्यसूत्र यूज करके मान लीजिए आप इस टाइप ऑफ सर्कुलर शेप ले लेंगे और बहुत सारे मंदिर में प्राचीन मंदिर में सर्कुलर शेप में अगर देखोगे तो आप
प्राइम नंबर ऑफ डिवीजन, प्राइम नंबर ऑफ डिवीजन करके था, डिवीजन आपका डिवीजन का चित्र आप बनता है। अगर आप पाए सर्कुलर सर्कुलर शेप लेके उसके बाद आप उसका सर्कमफ्रेंस आप ऐसे उसको एक लाइन जैसा लिखिए, उसके बाद आप उसको 23 लाइंस खींचिए, 23 लाइंस खींचिए, 23 इज ए प्राइम नंबर। एंड उसको दिस टाइप ऑफ कैलकुलेशंस देन यू कैन ट्रांसफॉर्म दिस लाइन विद 23 लाइंस इनटू ए सर्कल व्हिच इज पार्टीशन इनटू 23 पार्ट्स। That means the how to utilize the prime numbers, how to use the prime numbers to partition a circle, and then diameter of the circle, using the diameter, how to compute the, how to divide, how to calculate the circumference of the circle. All these things were done in ancient Indians. These are a lot of advancements at that period. You see, that's about 2000 years, 2000 to 2500 years ago. अगर आप प्राचीन भारतीय संख्या और आधुनिक संख्या कंपेयर करेंगे, देखिए यह है प्राचीन भारतीय नंबर्स, शून्य एक, अगर प्रोनाउंसिएशन देखोगे तो शून्य एक, द्वा द्वा मतलब दो, त्रय मतलब तीन, चार चतुर्थ बोलते हैं, अभी चार हो गया चतुर्थ, पंच षष्ठ छ, सत्ता मतलब सेवन, अष्ट नौ, अष्ट आठ, नवा मतलब नौ। अगर इंग्लिश नंबर देखोगे तो जीरो वन टू, टू द्वा, देखो प्रोनाउंसिएशन देखिए वहां, टू द्वा, तीन थ्री त्रय, चार चतुर्थ, पांच फाइव, षष्ठ सिक्स, सप्ता सेवन, अष्ट एट, नवा नाइन। ये प्राचीन भारतीय नंबर्स कितना मॉडर्न नंबर्स के साथ साउंड में भी और आकार में भी बहुत सारा रिजेंब्लेंस है। और अगर देखो प्राचीन भारतीयों को बहुत बड़ी संख्या के बारे में भी पता था, बहुत बड़ी बड़ी संख्या के बारे में भी उनको पता था उस समय में, क्योंकि उसका श्लोक में, वेरियस श्लोक में वो सब लिखा गया था, उस टाइप ऑफ साउंड लिखा गया था। उदाहरण में अगर देखोगे तो प्राचीन भारतीय काल में कोटि और सहस्र के शब्द था, और बहुत सारे शब्द था, मैं एग्जाम्पल में लिखा हूँ अभी। उदाहरण में देखोगे तो कोटि का शब्द था, कोटि का मतलब है कि 10^7 मॉडर्न डे में, लेकिन उतना बड़ा नंबर ऑलरेडी उस समय उनका दिमाग में था। ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि उस समय कुछ एडवांसमेंट नहीं था, मॉडर्न डे कंप्यूटेशन एडवांसमेंट नहीं था, कुछ नहीं था। आई मीन इमेजिन देयर माइंड पावर। उसके बाद अगर सहस्र कोटि का मतलब देखोगे तो सहस्र कोटि में देखोगे तो उसका मतलब 10^10, सहस्र मतलब हजार, हजार मतलब 10³, 10³ मल्टीप्लाई बाय 10^7, 10^10 बहुत बड़ी नंबर है। एंड देन मतलब आप अगर विष्णु सहस्र नाम सुनोगे, बहुत सारे इंडिया में सुनते हैं एवरी डे, विष्णु जी के साथ महाभारत में भीष्म पितामह पहली बार विष्णु सहस्र नाम ने उसका पाठ किए थे, उसमें लिखा है क्लियरली, एक चरण है उसमें लिखा है कि सहस्र कोटि युगधारिणे ओम नमः इति, मतलब सहस्र कोटि का ऑलरेडी इस्तेमाल किया गया वहाँ महाभारत में। महाभारत हुआ था कम से कम, मैं पहले बोला था 1500 से 2000 साल से 1500 साल पहले सुलभ सूत्र से पहले हुआ था, ऐसे कि ऐसे कैलकुलेशन में, ऐसे वेरियस अदर एस्ट्रोलॉजिकल इम्प्लीकेशन में, बहुत सारे खगोलीय कैलकुलेशन में माना जाता है कि 1000 साल से 15000 साल पहले सुलभ सूत्र से पहले महाभारत युद्ध हुआ था।
तो ऐसे कि बहुत सारे कैलकुलेशंस है कि प्राचीन भारत में भारतीय को 10 से 10 टू द पावर ऑफ 62 संख्या तक संख्या भारत संख्या तक उनको पता था. देखिए बहुत बड़ी दिस ऑल शोज दैट दे हैव डन लॉट ऑफ कंपटीशंस. और अंक यंत्र देखोगे तो बहुत सारे मंदिर में भी ऐसा लिखा है कि आप नंबर देखोगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 उसको आप डायगोनली लिखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 डायगोनल लिखिए. उसके बाद एक आप नंबर एक को अंदर लेके जाइए फिर तीन तीन को उसमें अंदर लेके आइए फिर सात सात को अंदर लेके जाइए फिर लास्ट नौ नौ को लेके अंदर आइए. ये देखिए आपको बन गया मैजिक स्क्वायर मॉडर्न डे मैजिक स्क्वायर. इन सब को बारे में भी इंडिया में भारत में उनको पता था. 1600 का टाइम में मैजिक स्क्वायर भी था. अगर इस मैजिक स्क्वायर को आप इसमें जो पहले में मैजिक स्क्वायर में बनाया जिसको जब प्लस एन 6 + n 9 + n अगर अलग अलग नंबर को प्लस एन ऐड कर दीजिए एन को आप 1, 2, 3 मतलब 1, 2, 3, 4 चेंज कर दीजिए और एक ग्रह का यंत्र बन जाएगा. जो पहले जो हम लोग ऊपर का जो मैजिक स्क्वायर है सूर्य यंत्र उसके बाद हर नंबर आप ऐड कर लीजिए बाकी ग्रह का यंत्र बन जाएगा. जैसा कि आप जाइए केतु यंत्र राहु यंत्र एन इक्वल टू 8 मतलब 6 + 8 = 14 9 + 8 17 बन गया. सो ये नंबर 17, 8 + 8 = 16 ये नंबर अगर 8 लिख दोगे केतु यंत्र बन जाएगा. सो बाकी सारी ग्रह का राहु केतु बुध हर ग्रह का यंत्र बन सकता है. जैसे इस टाइप का कोई इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी मैजिक स्क्वायर का यूटिलाइजेशन उनका जो क्यों किए थे ये सब यू नो क्लियरली इंटीमेशन नहीं था. इंटीमेशन अभी नहीं है कि मैजिक स्क्वायर के बारे में बाकी के बारे में इंफॉर्मेशन है. तो दिस आर लॉट ऑफ एडवांसमेंट्स डन इन द एंशिएंट इंडिया. उसके बारे में अगर मैं जैसे पहले बोला था टोटल मेरा टॉक जो टोटल प्राचीन भारतीय के बारे में मैं बात नहीं कर रहा हूँ. मेरा मैं एक्चुअली मोरल लेस इम्पोर्टेंट चीज़ के बारे में बात कर रहा था. मतलब 30 मिनट का अंदर जितना तक हो सकता है उसमें उतना ही बात कर रहा हूँ. अगर आप बाद में मेरा नेक्स्ट पार्ट ऑफ माई टॉक इज मशीनों में कृत्रिम बुद्धिमत्ता कंप्यूटेशन मशीन. जैसे कि हम लोग देखे थे प्राचीन भारत में बहुत सारी खगोलीय गणना की गई थी. लॉट ऑफ एस्ट्रोनॉमिकल कंप्यूटेशंस वर डन इन एंशिएंट इंडिया एंड कंप्यूटेशन इज वेरी की. गणना मशीनों में मशीन लर्निंग में अनिवार्य हिस्सा है. मॉडर्न आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड मशीन लर्निंग कंप्यूटेशन इज द की. And one of my fundamental contribution in machine learning is incorporation of actual intelligence to the machine is impossible. Machino mein vastavik kritrima buddhimat ko shamil karna asambhav hai. That's what one of my fundamental contributions in the एंड उसके बेस्ड ऑन दैट यू नो डेवलप्ड थ्योरम डेवलप्ड थ्योरी उसका नाम में रखा है एग्जैक्ट डीप लर्निंग. अगर ट्रांसफर किए तो उसका सटीक गणना ओरिजिनल वर्क है. अगर आप सपोज एन ऑब्जेक्ट कैन बी डिस्क्राइब विथ फाइनाइट नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट एट्रीब्यूट्स. अगर किसी ऑब्जेक्ट को फाइनाइट नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट एट्रीब्यूट्स में आप डिफाइन कर सकते हो और ए एट्रीब्यूट्स गतिशीलता नहीं है मतलब दे आर नॉट डायनेमिक. दीज एट्रीब्यूट्स डू नॉट चेंज विद टाइम. देन मशीन्स कैन बी ट्रेन्ड टू डिटेक्ट दिस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट. दैट्स व्हाट द थ्योरम दिस थ्योरम इज इन द सेंट्रल आइडिया दिस पर्टिकुलर आइडिया दिस इज सेंट्रल आइडिया ऑफ जो मैं डिस्कस कर रहा था डीप लर्निंग दैट्स व्हाट द एग्जैक्ट डीप लर्निंग उसको मैं कॉइन किया था न्यू फ्रेज. That's the main purpose of the deep learning is to determine the object exactly or whatever whatever you're doing you have to produce the results exactly. The idea of the proof very simply briefly discuss karunga total proof nahi idhar I'm not providing the total proof here. The total proof yahan nahi de raha hu because it's for kids school children.
सो अगर आप यू नो द ऑब्जेक्ट वो मान लीजिए आप ऑब्जेक्ट वो लीजिए y1 y2 ya दिस आर डिस्ट्रीब्यूट एट्रीब्यूट्स एन ऑब्जेक्ट इज डिस्क्राइब्ड विद ए एट्रीब्यूट्स एंड देन ईच ऑफ दिस एट्रीब्यूट हैज एग्जैक्टली वन ऑफ द प्रीडिटरमाइंड डिसाइडेड वैल्यूज c1 c2 cj c1 y1 y2 y1 y2 y1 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 y1
together I call YC. And agar it's all numbers, you know, if you, I mean, the machine, the object O leke usko O YC. It's all triplet information of triplet is added. The number of all possible permutations that could determine the object O is C1 multiplied by C2 multiplied by CA. So these are all product of your product le liya. Maan lijiye uska product le liya, that will be product of the C1, C2, CA. This is the this information you train to the machine. This information, the triplet information of machine ko train karne mein use kijiye. That's a property of the object. Then suppose omega be set of all the objects, pura universe mein omega be set of all the objects of that particular O, classified as O, then the size of that list of objects is less than the product, or could be less than or equal to the C1, C2, CA product of the C1, C2, CA, or it is greater than C1, C2, CA. Then pick any object from omega, say from the universe, and match it with the information I stored in the triplet. Then the attributes omega, the Z belongs to one of that, the symbol particular object belongs to one of these triplets. One belongs to the particular, you know, it cannot escape from this set of the information what we added to the computer. So the attributes either belongs to that particular, any particular object you pick, and then you test it on the machine. The machine can capture information from that object and determine exactly whether that object belongs to the list omega or it does not belong to the set of all objects, does not belong to the set. Determines exactly, there is no fuzziness here, there is no confusion for the machine. So this is the central idea of the exact deep learning machines. And since it is for the school children, you know, I'm not going in detail. So, but then, and also due to the time, I think they can also understand the proof, but it's because of time, I'm not going in detail. I'm not going to detail proof. So one of the advantages of this uncertainty and this advantage of EDLMs, exact deep learning machines, is that isme koi anishchita nahi hai, no uncertainty. Because if there is uncertainty, machine cannot understand. And then this object is determined for sure, if the attributes are matched. That's the central idea of the machine. And then this kind of work, you know, before this I developed the exact deep learning, similar kind of work I applied to the understanding the identification of the COVID that published much before the actual COVID came into India. So this work, you know, I'm briefly describe, I won't go in detail because the first phase of the work, you know, involves collecting the data on the travelers and then signs and symptoms using the mobile phone based app for the COVID. And the phase two will, thousands of points are added to the machine about the description of the each individual on which the information we have taken. And then that those individuals' data has been at the back end, they are sitting in the hospital. Hospital can trace each and every patient, you know, whenever the each and every individual, when they uses the app to provide information, then that app will transfer the data to the hospital. Like this area, geographical area, if you take the geographical area, and then that information can be shared, you know, that information, the mobile data can be entered
the framework, you know, that these yellow dots indicate those in mobile, those in the geographical area, these individual has not responded. Blue are the individuals who responded to the survey. So once the individual respond to the survey, once individual not respond to the survey, then the respondents' data will be shared with the hospital, nearest hospital, automatically, and the hospital determines whether they need to be tested or not tested. So this algorithm I developed much before the COVID, and later bahut sare, you know, several languages all over the world, including Indian, various languages in India, this got this information came in the various newspapers, and then later, you know, inspired for various apps all over the world. So one of the theorem I developed, I'm going to proof of that. So this theorem, particular theorem, will give that what is the chance that an individual responds to the survey who has a COVID, will have a COVID positive or not. And the proof I'm skipping here for this. And then I want to also suggest, you know, for the students, all of the students, aap apna, you know, parents ko poochiye. I mean, you all search a lot, Google, and search every information, Prachin Bharat mein kya hua tha, sab ab Google mein search karte ho. Lekin uske pehle aap apna parents, mummy, papa ko bhi poochiye kya ho raha. Kyunki jo kitab Google mein upload kiya gaya nahi hai, Google ko bhi pata nahi hai. जो इन्फॉर्मेशन गूगल में है, मतलब वो इन्फॉर्मेशन कहीं ना कहीं है प्रैक्टिकल. तो प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन मैं जो शॉर्ट लिस्ट में अभी इंडियन प्राचीन भारत सही है गणित के बारे में बताया था, वो आप पेरेंट्स को पूछिए इंडियन हेरिटेज क्या है, इंडियन हिस्ट्री क्या है. हर लैंग्वेज में किताब आपको अपना अपना मातृभाषा में मिलेंगे, तो आप किताब पढ़िए उसके बारे में, यू नो, जो जो इन्फॉर्मेशन है. गूगल से पहले भी जो आर्य भट्टा जी क्या किए थे, भास्कर आचार्य क्या किए थे, या सुलभ सूत्र में क्या था, वो सब आप देखिए. एंड इसके लिए, यू नो, 75 ईयर्स इंडिपेंडेंस हो गया, यू नो, वी हैव टू स्टार्ट अवर ओन जर्नल्स विच आर वर्ल्ड क्लास. इसके लिए मैं एक नया एक जर्नल मैं शुरू कर रहा हूँ, उसके बारे में CSIR से डिस्कशन में हूँ. उसका नाम है गणित प्रभा. तो इसका कि दिस पब्लिश द वर्ल्ड क्लास रिसर्च फ्रॉम इंडिया इन इंडियन जर्नल, इसका मेन उद्देश्य है. एंड आई होप दैट दिस जर्नल विल बी स्टार्टेड ड्यूरिंग दी 75 ईयर्स ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस. जैसे कि, यू नो, रीजनल लैंग्वेजेस, नेशनल लैंग्वेज, ऑल द लैंग्वेज वी नीड टू एनकरेज. तो देर माइट बी पॉसिबिलिटी दैट, यू नो, विल डू द साइंस इन इंडियन लैंग्वेजेस. एंड देन बट ऑफकोर्स दिस इंग्लिश जर्नल वी स्टार्ट विद देम. उसके बारे में धीरे धीरे उसका ऑल द लैंग्वेज विल स्टार्ट, बट द टाइटल ऑफ द जर्नल विल बी गणित प्रभा. एंड देन आफ्टर दैट अनदर जर्नल दैट विल बी इंग्लिश नेम, एंड देन एग्जैक्ट कंप्यूटेशन, जर्नल ऑफ एग्जैक्ट कंप्यूटेशन का नाम है, वो भी लॉन्च किया जाएगा ड्यूरिंग दी आज़ादी का अमृत महोत्सव में. एंड दिस जर्नल इज इंटरफेस बिटवीन दी AI एंड मैथमेटिक्स. सो जैसे बता दें, प्राचीन भारतीय में बहुत सारा कंप्यूटेशन हुआ था, एंड देन उतना कंप्यूटेशन, जैसे कि वो लोग कंप्यूटर्स भी नहीं थे, फिर भी उतना एडवांस कंप्यूटेशन किए थे. बहुत सारा, यू नो, बहुत सटीक कंप्यूटेशन, बहुत सटीक गणनाएँ किए गए थे. तो ये सब आपको इंस्पिरेशन होना चाहिए, एंड वी ऑल शुड बी प्राउड ऑफ आवर एंशियंट हिस्ट्री. And we need to convert that ancient history into the modern technology. And ये भारत कर पाएगा. आपको धन्यवाद, आपका ध्यान के लिए मेरा धन्यवाद है. Thanks to all. बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर अर्नी. बीच में आपका चेहरा हम लोग नहीं देख पा रहे थे, शायद कुछ टेक्निकल समस्या थी, कोई बात नहीं, लेकिन आपकी आवाज़ हमें मंत्रमुग्ध बनाए रखा. और अभी हम आपके साथ फिर दोबारा से जुड़ेंगे. इस बीच में मेरा प्रोफेसर डॉक्टर वर्णवाल से प्रार्थना है कि वो आएं और हमारे बच्चों को और हम लोगों को इस संदर्भ में कुछ आसान से शब्दों में थोड़ा बताएं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में, और इस क्षेत्र में हमारे देश में क्या कार्य हो रहे हैं उनसे अवगत कराएँ. प्रोफेसर डॉक्टर वर्णवाल, प्लीज़. Good morning all, and thank you Dr. Gupta for introducing me and giving me a chance to present here the part of CSIR and part of India, what is happening inside India in the field of artificial intelligence. So if I try to understand what is artificial intelligence, as Dr. Ernie already told, but if we want to learn it, अगर हम अच्छे और सुलभ शब्दों में इसे समझना चाहें, तो इट इज़ टू अचीव द डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी इन ए मशीन.
अगर मशीन में हम ह्यूमन बीइंग की तरह डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी डालना चाहते हैं तो उसको ही कृत्रिम बुद्धिमत्ता कहते हैं या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहते हैं। क्वेश्चन आते हैं कि कैसे हम कैसे अचीव कर सकते हैं, एंड दैट इज वेयर दिस पर्टिकुलर सब्जेक्ट प्लेज द रोल। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक ऐसा टेक्निक और साइंस हम कह सकते हैं जो कि हमें वे प्रदान करता है, हमें रास्ता प्रदान करता है कि हम कैसे अपने ह्यूमन बीइंग या जो मनुष्य हैं उस तरह की बुद्धिमत्ता मशीन में डाल सकें। इसके लिए बहुत तरीके हैं और हम कंप्यूटर एल्गोरिदम की सहायता लेते हैं, लेकिन आज के दौर में यह बहुत ही ज़्यादा डिस्कशन का सब्जेक्ट बन चुका है। लेकिन ये सही नहीं है कि आज ही AI स्टार्ट हुआ है। अगर हम इसके पीछे जाएं और इसके टाइमलाइन देखें तो ट्रेडिशनल AI 1950 से स्टार्ट हो चुका था और इट स्टार्टेड विद द ट्यूरिंग टेस्ट। एलन ट्यूरिंग एक बहुत बड़े कंप्यूटर साइंटिस्ट थे जिन्होंने एलन ट्यूरिंग टेस्ट का आविष्कार किया और उन्होंने बताया कि कैसे एक मशीन ह्यूमन की तरह बिहेव कर सकती है या नहीं, उसका टेस्ट किया जा सकता है। सेकेंड, अगर हम आगे बढ़े मॉडर्न AI की तरफ तो ये 2008 से बहुत ज़्यादा ही चर्चे में रहा है। अगर AI वर्ल्ड हम देखें कि कहाँ से ये कॉइन हुआ, किसने ये सबसे पहले यूज़ किया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वर्ल्ड, तो ये एक कंप्यूटर साइंटिस्ट थे जो अमेरिका से थे, उन्होंने फर्स्ट कॉइन किया इस वर्ल्ड को 1955 में, जिनका नाम जॉन मैकार्थी था। अगर हम टाइमलाइन देखें तो 1950 से किस तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोग्रेस किया है धीरे धीरे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो 1950 to 1980 था वो आज की डेट में हम उसे ट्रेडिशनल AI कहते हैं। ट्रेडिशनल AI में हम क्या करते थे कि हम कुछ भी एक एक्सपर्ट सिस्टम की तरह बिहेव करने वाला एक कोई सॉफ्टवेयर या एक कंप्यूटर प्रोग्राम हम लिखा करते थे। उसमें क्या करते थे हम कुछ रूल बेस्ड नॉलेज जो कि सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन एक्सपर्ट्स में ही अवेलेबल रहती है, वैसे रूल को हम कोडिफाई करने की कोशिश करते थे कंप्यूटर द्वारा, सो दैट कि कंप्यूटर कैन ऑल्सो बिहेव लाइक ए ह्यूमन बींग एंड दे कैन ऑल्सो possess that knowledge base, right? So that time, during that era, basically this expert system came into picture. But slowly, after 1980, the people started talking about machine learning, and that is the era of medieval AI. Now, in machine learning, what was happening? In machine learning, actually, what we were using lot of data which we used to observe in the real life. हम statistical data को collect करते थे, collect करके हमने machine को बताया कि ये इस तरह का data है और इस data से इस तरह का classification किया जा सकता है या इस तरह का conclusion निकाला जा सकता है। तो इस तरह के data base के basis पे हम अगर machine को कुछ algorithm या कुछ expression या कुछ फॉर्मूला अगर सिखाने में कामयाब हो रहे तो वो मशीन लर्निंग के सहायता से हो रहे। सो ये थोड़ा डिफरेंट था पहले के AI से जो कि सिर्फ रूल बेस्ड और नॉलेज बेस्ड के आधार पे था। और अभी जो करेंट मॉडर्न AI शिफ्ट कर रहे हैं वो डीप लर्निंग की तरफ। डीप लर्निंग क्या है? ये न्यूरल नेटवर्क को यूज़ करके बनाया गया है। इसमें न्यूरल नेटवर्क जस्ट हमारे जिस तरह ब्रेन में काम होता है, न्यूरल डिफरेंट न्यूरॉन से काम होता है, उस तरह का न्यूरल नेटवर्क हम मैथमेटिकली क्रिएट करते हैं और इसमें भी हम डेटा एज एन एग्जांपल देते हैं और जो एग्जांपल हमारे पास होता है उससे पैटर्न रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करते हैं। दैट्स ऑल्सो ऑटोमेटेड वे। मशीन लर्निंग में हम क्या करते थे? फीचर इंजीनियरिंग करते थे मैनुअली, बट डीप लर्निंग में हम ये फीचर इंजीनियरिंग मैनुअली नहीं करते हैं, ये ऑटोमेटेड सिस्टम को हम बताते हैं कि कैसे फीचर इंजीनियरिंग करना है और वो डिफरेंट इटरेटिव मेथड से फीचर इंजीनियरिंग करती है और एक पैटर्न रिकॉग्नाइज करती है और उस पैटर्न के बेसिस पे क्लासिफिकेशन करती है। लाइक CNN कन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क है जो कि इमेज प्रोसेसिंग या कंप्यूटर विजन में काम आता है,
या आप बच्चों ने सुना होगा शायद एलेक्सा का नाम या सीरी का नाम या गूगल असिस्टेंट का नाम, जहां पे आरएनएन टाइप का मशीन डीप लर्निंग यूज होता है, रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क। सो ये अभी मोस्ट करेंट ट्रेंड है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। अगर हम बात करें इंडिया में, इंडिया में क्या स्टेटस है अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, तो इट इज माई फर्म बिलीव दैट इंडिया इज गोइंग टू बी फोर रनर इन द फील्ड ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। Why? There are some facts over here. Because India has already started in 2018 dedicated AI mission, and it's the government of India who has started it to address societal needs, which is very, very specific to India in terms of healthcare, education, agriculture, smart cities, infrastructure, and transportation. So this is creating a background that how AI will be playing a major role in development of future India. अगर हम एक रिसेंट न्यूज को देखें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज एलोकेटेड ऑलरेडी मोर देन 3000 करोड़ रुपीस ओनली फॉर रिसर्च इन एआई, रोबोटिक्स एंड आईओटी। सो इट्स वेरी वेरी सुदिंग न्यूज फॉर ऑल ऑफ आवर रिसर्चर्स एंड इवन फ्यूचर रिसर्चर्स लाइक स्टूडेंट्स हु इज नाउ स्टूडेंट बट कैन बी ए फ्यूचर रिसर्चर, दैट दे आर हैविंग वेरी वेरी फाइन कैरियर ऑप्शन इन द फील्ड ऑफ एआई। अगर सीएसआर इंडिया की बात करें जो कि 37th रैंक्ड ऑर्गेनाइजेशन है इन टॉप 100 एंड लिस्टेड इन टॉप 100 ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन एज पर साइमाइगो रैंकिंग 2021, और इंडिया में हम देखें वी आर द फर्स्ट अमंग इंडियन ऑर्गेनाइजेशन जो कि 37 नेशनल लेबोरेटरीज के साथ ऑलरेडी एक डेडिकेटेड एआई मिशन स्टार्ट कर चुकी है, और इसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट्स शॉर्टलिस्ट हो रहे हैं जो कि सोशल गुड्स के लिए प्रमोट किए जा रहे हैं। अगर हम कुछ दिनों में अगर हम न्यूज फॉलो करते हैं और अगर हम देखना चाहें तो हाल में ही एक न्यूज आया था जुलाई 2020 में, इंडिया डेवलप्स एआई बेस्ड कोविड प्रोटेक्शन सिस्टम। और मैं बच्चों को बता दूं कि ये और कहीं नहीं, ये हमारे ही ऑर्गेनाइजेशन सीएसआईआर सीएमआरआई दुर्गापुर से ये न्यूज बनी थी, और इट हैज बीन पब्लिश थ्रू आउट द ग्लोब इंक्लूडिंग चाइना दैट इंडिया डेवलप्ड ए कोविड प्रोटेक्शन सिस्टम दैट इज बेस्ड ऑन एआई। सो इंडिया इज नॉट बैक। सीएसआईआर हैज इंस्टीट्यूटेड अनदर अवार्ड फॉर स्कूल चिल्ड्रेन, और ये भी बच्चों को जानकर ये खुशी होगी कि इस बार का अवार्ड जो सीएसआईआर अवार्ड गया है वो एआई इनोवेशन के लिए गया है। बच्चों को सीएसआईआर सीएमआर दुर्गापुर ने कोविड प्रोटेक्शन सिस्टम, जिस टाइम कोविड बहुत चरम पे था उस टाइम वर्क प्लेस के लिए कोविड प्रोटेक्शन सिस्टम डेवलप किया जिसमें बहुत सारे एआई के टेक्निक इस्तेमाल किए गए। अगर देखें इंडिया आउट ऑफ सीएसआईआर, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट भी मशीन लर्निंग स्टार्ट कर रहे हैं अपने वेदर फोरकास्टिंग के लिए या बहुत सारे ऐसे सर्विसेज के लिए जिसमें बहुत ज़्यादा कंप्यूटेशन की जरूरत होती थी और बहुत ज़्यादा पैटर्न रिकॉग्निशन की जरूरत होती थी। तो ये बहुत ही बहुत इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट बन गया है इंडिया के लिए, और ये बच्चों को जानना चाहिए कि देर आर लॉट ऑफ करियर ऑप्शन इन दिस एआई फील्ड एंड इंडिया इज नॉट बिहाइंड एनी अदर कंट्री इन टर्म्स ऑफ एआई रिसर्च और एआई एप्लीकेशंस। अभी बहुत सारे एआई स्टार्टअप्स खुल रहे हैं इंडिया में, और हमें जानकर ये खुशी होती है कि हमारे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एआई को अपनाया है टू डिजिटाइज द कोर्ट्स ऑफ जस्टिस। जितने उनके केस फाइल्स हैं, डिसीजंस हैं, वो सारे को डिजिटाइज करके उसे किस तरह से रियल टाइम में खोजा जाए या पैटर्न ढूंढा जाए या किसी नॉलेज बेस उसके अंदर से ढूंढा जाए, इसके लिए उन्होंने एक मैनकॉप्स इनोवेशन लैब्स नाम की एक एआई स्टार्टअप है उससे एक सिस्टम डेवलप कराया है और उसे इस ईयर इम्प्लीमेंट भी कर चुके हैं। और अगर आप गूगल में सर्च करें आप पाएंगे सॉपेस नाम का एक उन्होंने सिस्टम डेवलप किया है जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया यूज करना शुरू किया है। अगर 2018 की न्यूज हम देखें तो सीएसआईआर टीम अप विद ग्लोबल एआई ऑर्गेनाइजेशन दैट इज कॉल्ड एनवीडिया एंड टू सेटअप एन एआई इनोवेशन सेंटर इन दिल्ली। सो यू कैन थिंक ऑफ व्हाट्स द कंट्रीब्यूशन ऑफ सीएसआईआर and that's also in India to promote this AI innovations in the country. This is very, very recent news, September 2021.
दैट हम बेसिकली हमारा एक रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट है दिल्ली में, उन्होंने एआई ड्रिवन एंटी कॉलिजन डिवाइस लॉन्च किया है, दैट्स ऑल्सो 14 सितंबर 2021. सो बेसिकली इन इंडिया वी इंडियंस स्टार्टेड यूजिंग और स्टार्टिंग लिवरेजिंग एआई टेक्नोलॉजी फॉर सॉल्विंग अवर ओन प्रॉब्लम्स, राइट. सिमिलरली CMRI where I resides, actually they have developed a number of robotic device during even pandemic to assist healthcare provider, जो जिसको use करके healthcare provider को patient के नज़दीक जाने की ज़रूरत नहीं, वो दूर से ही patients का ख्याल रख सकते हैं, patient से बातें कर सकते हैं और इस तरह के काम कर सकते हैं. इसके साथ ही so professor Arvind, मैं बता दूँ कि India भी काफ़ी आगे जा रहा है आपके vision पे, और आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारे बच्चों को इस तरह का एक प्लेटफॉर्म दिया जहाँ पे लोग एआई के बारे में, मैथमेटिक्स के बारे में समझ सके. रियली मैं मंत्रमुग्ध हो गया आपके प्रेजेंटेशन से, जिसमें आपने बताया कि पाई का जो रूट है, पाई की जो वैल्यू निकालने की जो आविष्कार हुई है वो इंडिया में है, और वो भी 476 ईस्वी में आज आर्यभट्ट ने किया है. सो इट्स रियली मैटर ऑफ प्राइड फॉर ऑल ऑफ अस, राइट. ये भी जान के हमें काफी खुशी होती है कि पाइथागोरियन, जो आपने पाइथागोरियन से पहले सुलभ सूत्र जो कि 200 से 800 ईसा पूर्व हो चुका था, पाइथागोरियन के जन्म से काफी पूर्व हो चुका था, उन्होंने स्क्वायर रूट के अप्रोक्सीमेशन को दिया है. Really, it's very, very proud moment for all of our Indian community. आपने भारतीय न्यूमरल सिस्टम के बारे में भी बताया है, जैसा कि हम जानते हैं और आपने भी बताया कि कंप्यूटेशन ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जननी है, और कंप्यूटेशन हमारे यहाँ खगोल शास्त्र के माध्यम से काफ़ी पहले से चली आ रही है. सो एंशिएंट इंडिया इज नॉट बिहाइंड एनी वन थ्रूआउट द ग्लोब, राइट. सो मैजिक स्क्वायर का भी एक्सप्लेनेशन काफ़ी अद्भुत था हमारे लिए, और आपका जो एग्जैक्ट डीप लर्निंग का जो फॉर्मूला या आपने जो कंसेप्ट दिया है, इट इज़ रियली रियली ओरिजिनल, एंड इट सीम्स दैट इट विल बी अडॉप्टेड बाय थ्रू आउट द ग्लोब कम्युनिटी. सिमिलरली COVID-19 आइडेंटिफिकेशन मॉडल के बारे में आपने जो बताया है, इट वॉज रियली फेबुलस, एंड देयरफॉर इट फाउंड इट्स वे for the practical application during pandemic era. Thank you Professor Arvind, thank you Dr. Gupta. Thank you very much Dr. Barnwal. आपने राजेश जी, आपने बहुत ही सरल शब्दों में बहुत ही अच्छी तरह से हम लोगों को समझाया, और मेरा पूरा विश्वास है कि हमारे देश के बच्चे जो इस प्रोग्राम को विभिन्न विभिन्न माध्यमों से देख रहे हैं वो ज़रूर इससे लाभान्वित हुए हैं. डॉक्टर बर्नवाल, हम आपसे साथ साथ रहेंगे, और लेकिन कुछ प्रश्न हमारे पास हैं जो कि हमारे पास कुछ प्रश्न हमारे साथ कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर जुड़े हुए हैं हमारे स्टूडियो में. तो सबसे पहले मौका मैं अपने साथ जुड़े हुए एक विद्यार्थी को दूंगा जो MSc के स्टूडेंट हैं, और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ मिस्टर रजत जी से कि वो अपने बारे नाम बता अपने बारे में बताएँ और फिर इसको अपना प्रश्न पूछें. गुड मॉर्निंग सर, सर आई एम रजत सरदाना, student, this was really informative talk, and I would like to ask you that sir, India is very big country and have huge population, and with population there are some problems with it. How can we solve some of these issues with AI and applied mathematics, like some in real life? This is a very good question. Bahut acha question hai, very thoughtful question. अल्टीमेटली हमारा जो साइंस है, हमारा जो टेक्नोलॉजी है, हमारा देशवासियों को काम पे आना चाहिए. सो वन ऑफ द थिंग इज दैट वे ऑलरेडी इंडिया इज़ वेरी एडवांस्ड, यू नो, एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी, जैसे कि फूड प्रोडक्शन एंड फूड वेस्टेज, जैसे कि भारत में इतना पैदा होता है, इतना एग्रीकल्चर क्रॉप रहता है, दैट इज़ इनफ, that is very much enough for all of us. So food distribution, redistribution hona chahiye, so AI can be utilized for redistribution of the foods. Jaise ki Dr. Barnwal ji bataye the ki, you know, the medical technology, unka talk mein bahut acha se unhone explain kiya tha CMRI ke contribution.
सो द हेल्थ टेक्नोलॉजी में ये का यूटिलाइज हो सकता है. रिसेंटली मैं अब देखिए और ड्रोन में ब्लड सब ब्लड यू नो द ब्लड बॉडी का यू नो द डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है. दिस ऑल द टेक्नोलॉजी कैन बी यूटिलाइज टू रीच द टू एलिविएट द जैसे कि डिजिटाइज मनी पैसा यू नो भारत में डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है. दिस ऑल कैन बी स्ट्रेंथेंड फर्दर यू नो रीचिंग द एग्जैक्ट पर्सन टू विच द बेनिफिट गोज. So as of you know, I think this is a very good question. We should all work together to make that happen. Technology should reach the population. Thank you, sir. Yes, thank you, Professor Rao. Now we are receiving questions through different modes, through UCSIR India's YouTube channel and emails. Dr. Rao, now I request Dr. Anand Mohit to ask a very basic question which you have received. About the coordination of mathematics in today's time. So, Dr. Mohit, please. Thank you, Professor Ernie, for such a good talk, as well as Dr. Bernwal for such easily and in simple words explaining what AI is and what is happening in India. A question which came on the channel was, where does the mathematics stand in terms of the basic sciences? So, where does mathematics stand? Yeah. Correct. This is what I'm recent years I'm promoting in various my talks. I really love this question because usually the feeling for parents are, you know, सभी बच्चों को मम्मी पापा सोचते हैं कि मैथमेटिक्स बहुत सारे कठिन बहुत कठिन सब्जेक्ट है. लेकिन my understanding, there is no easy subject than mathematics among all the basic sciences. Mathematics is the most easiest comparing with biology, comparing with the physics, because mathematics is created by humans. Be it Aryabhatta, be it Buddhayana, be it modern day great mathematicians, Ramanujan or any other people, any other Indian mathematicians. It came from human mind. They created the numbers. But so if I create something, any other person can create if they follow same path like me. There could be difficulty in mathematics, but it's not impossible. Whereas in biology or in physiology, everything is so difficult. We are trying to understand how the heart functions. We can open a mosquito, we can see how many channels in a heart in a mosquito, but human can never create a mosquito. They can at most create a mosquito egg they can use to create another mosquito. I'm not talking about that. They cannot create a new living organism. Yes. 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 They can try anything. So singular artificial intelligence, that's why AI adding to the machine is impossible. Whereas machine can be told whatever human knows, but machine do not know anything human do not know. True. Right. Yes, Dr. Rao, yes, that was the, you had a slide. मशीनों में वास्तविक कृत्रिम बुद्धिमत्ता को शामिल करना असंभव है. यस, सो दैट वाज द मोस्ट प्लीजेंट स्लाइड व्हिच आई सॉ दैट वी नीड नॉट द ह्यूमन नीड नॉट टू फियर अबाउट दैट द मशीन्स कैन ओवरटेक देमसेल्व्स. यस सर, मैथमेटिक्स इज नेचुरल, साइंसेस आर मैन मेड. साइंसेज आर बेसिकली वी से द स्टडी ऑफ नेचर. मैथमेटिक्स इज मच मोर नेचुरल एंड प्रोबेबली मैथमेटिक्स इज द फर्स्ट थिंग विच a child learns. Yes, so now I request to Professor Sunita Farakya to ask a question which you have received on behalf of our viewer to you, Dr. Rao, please. Sunita ji. Yes, sir. We have received one question from our viewers. Since the National Education Policy 2020 has come out and now it is in public domain, according to as per the policy, now artificial intelligence is being promoted as separate subject in the school education. So do you think that our Indian students can take up artificial intelligence as their professional career? This is the question, sir. Thank you. Yes, this is a very important question. AI, as Dr. Gupta ji already told, Dr. Mohit ji asked the question, these are related. What Dr. Sunita ji is very relevant. Yes, they can take the artificial intelligence in the schools. My suggestion to the government or through the
through you, all of you, is that the kids should spend more and more time with the in the labs, not just theoretical ideas. Mm-hmm. They have to be explored what the machine look like, what inside look like. They have to be created, creative. Creative idea comes only by practical exposure, not by bookish knowledge. So it is not that our all the theory, all that goes. So AI, they have to expose with the practical AI. That will be wonderful. Thank you, Dr. Rao. Yes, sir, we had many more questions. We are running out. We love being with you. We sincerely hope to have you again on this platform for our children. And the bottom line is, yet again, the mathematics is much more natural. Yes, sir. Thank you once again. Now, viewers, for you, now, it was a talk on artificial intelligence today we had. We are coming back to you on our NCERT's webinar series, Listening to Learn, Sune or Sikhe, on 22nd of October, when we will be having with us in our studios Sunil Srivastav. He will be speaking about the Saraswat civilization and three steps of Vishnu, Saraswat Sabhyata or Vishnu ke teen charan. This is a very interesting interdisciplinary subject of discussion. Hum aapse fir se milenge. Looking forward meeting you again on 22nd of October at the same time, 10 o'clock in the morning. Till then, goodbye. Thank you.